यह एक डरावनी फ्लाइट है जिसमें यात्रियों को कोई भी आवाज करने की अनुमति नहीं है। जो कोई भी आवाज निकालेगा उसकी मौत पक्की है। एयर होस्टेस बताती है कि फ्लाइट में एक केबिन क्रिएचर है जो थोड़ी सी भी आवाज करने वालों को मौत के घाट उतार देता है, इसलिए वो सभी को शांत रहने के लिए कहती है। लेकिन सभी यात्री उसकी बातों को मजाक में ले लेते हैं और आपस में बातें करने लगते हैं। एयर होस्टेस उन्हें रोकती है और फोन पर बातें कर रही एक लड़की के फोन को भी चाय में डाल देती है। बच्चों का रोना भी यहाँ पर मना है, लेकिन तभी एक आदमी आवाज निकालता है। अब सभी यात्रियों को उस क्रिएचर की पावर का पता चल चुका था। जैसे ही एक आदमी प्लेन टेक ऑफ की अनाउंसमेंट करता है तो क्रिएचर उसे भी धर लेता है। अब सभी यात्री चुप थे, लेकिन यह बूढ़ा आदमी अपने गंदे बदबूदार पैरों से इस औरत को परेशान कर रहा था, तो क्रिएचर इसे भी लुढ़का देता है। वो क्रिएचर सिर्फ आवाज करने वालों को ही नहीं बल्कि फ्लाइट में अराजकता फैलाने वालों को भी मार डालता है। यहाँ तक कि वो इस पक्षी को भी नहीं छोड़ता और उसका मालिक भी एडवांस में मारा जाता है। क्या आप भी इस तरह की फ्लाइट में बैठना चाहोगे?